हेलो एवरीवन, कैसे उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ सोहेब और आप देख रहे हैं mugsound.com की यूट्यूब की वीडियो। और चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी आने वाली आज तक के हर वीडियो को आप देख सकें। अगर किसी लिंक के जरिए मेरी इस वीडियो को या किसी भी वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर किसी भी इंस्ट्रूमेंट में, किसी गैजेट के बारे में अगर आप कोई आपकी प्राइसेस के बारे में या फिर उसको ऑर्डर करने के लिए अगर आपको मेरे किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके मेरे फ़ोन नंबर देख सकते हैं, फेसबुक का, और लिंक आपको वहाँ मिलेगा, वेबसाइट का लिंक वहाँ मिलेगा mugsound.com mugsound.com। आज जो मेरे हाथ में गैजेट है ये कैसियो का एक कीबोर्ड है, मिनी कीबोर्ड है। सीरीज़ बहुत अच्छी, काफ़ी सारे मॉडल इसके अंदर निकाले हैं कैसियो ने। ये आज का जो मेरा गैजेट है मेरे हाथ में 10 सॉन्ग बैंक हैं इसके अंदर और 5 पैड्स के साथ है और 44 मिनी साइज़ कीज़ में और 100 इसके अंदर टॉन्स हैं, डिफरेंट किस्म के टॉन्स। और डिस्प्ले जैसे आप इसके ऊपर देख रहे हैं काफ़ी बड़ा डिस्प्ले है। इसके कुछ मॉडल जिनके डिस्प्ले छोटे हैं इसके, लेकिन इसका काफ़ी बड़ा डिस्प्ले है। 50 रिदम पैटर्न हैं इसके अंदर। इसकी हम लोग अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। शॉर्ट करता हूँ वीडियो को। कैसियो का SA78 बॉक्स में से मैंने कीबोर्ड को रिमूव कर दिया। बॉक्स को साइड पर रख देता हूँ, कीबोर्ड को उठा के सामने रखूँगा। पैकिंग रिमूव हो गई है, इसका हम लोग पैकेट रिमूव करते हैं। ये एक्चुअली कीबोर्ड्स बनाए हैं जैसे कि हम लोग स्टूडियोज़ में रिकॉर्डिंग के वक्त जो प्रैक्टिस वगैरह करवाने के लिए, सिंगर को गवाने के लिए या फिर स्केल्स सिखाने के लिए, या फिर जो लोग हारमोनियम बजाने के लिए महंगे एक्सपेंसिव किस्म के हारमोनियम नहीं लेना चाहते तो ये कीबोर्ड उन लोगों के लिए। कैसियो ने कुछ मॉडल्स हैं इनके SA सीरीज़ में, SA47, SA77, 76, 78, ये सीरीज़ कैसियो की इन कामों के लिए बनाई गई है। ये डिस्प्ले है इसका, काफ़ी बड़ा डिस्प्ले आप देख सकते हैं। मैं इसको अभी ऑन करके दिखाऊंगा आपको। और इसके बाद हम आते हैं ये टॉन्स वगैरह की सिलेक्शन के लिए। सॉन्ग बैंक, पैटर्न और टॉन्स के 3 बटन दिए हुए हैं। ये पियानो ऑर्गन वगैरह पे डायरेक्ट शिफ्ट करने के लिए, मेलोडी ऑन ऑफ करने के लिए, और स्टार्ट और स्टॉप जो कि इसके ड्रम पैटर्न्स हैं उनको स्टार्ट स्टॉप करने के लिए। और ये 5 पैड दिए हुए हैं। 5 पैड पे डिफरेंट परकशंस दिए हुए हैं इसके ऊपर। ड्रम के स्नेयर्स दी हुई हैं और किक की, जैसे कि आप लोग ऑडियो की काम करने वाले हैं आपको पता ही होगा इन चीज़ों के बारे में। ये इसकी कीज़ है, 44 मिनी कीज़ है। पावर का बटन ये दिया हुआ है इसके ऊपर। और इस छोटे से गैजेट में इन्होंने काफ़ी अच्छे जो है ना इसके अंदर फीचर्स दिए हैं। जैसे कि बहुत बड़े बड़े कीबोर्ड हम लोग यूज़ करते हैं टॉन्स के लिए, बड़े अच्छे हाई क्लास किस्म के हम लोग कीबोर्ड करते हैं। ये छोटे कीबोर्ड्स हैं, लर्निंग के लिए, सीखने के लिए बहुत अच्छे टॉन्स हैं इनके। टेम्पो लेफ़्ट राइट पे जो है ना ये 2 बटन जैसे कि कीबोर्ड में दिया हुआ होता है टेम्पो बढ़ाने के लिए, कम करने के लिए। ये नंबर दिए हैं इसके ऊपर 0 से लेके 9 तक। और ये माइनस प्लस के 2 बटन जिसके ऊपर जो दिए होते हैं। बैक पैनल दिखाता हूँ इसका आपको। ये इसका दिया हुआ है एक सप्लाई के लिए, एक पोर्ट दी हुई है इसके ऊपर। अगर आप सप्लाई से ऑन कर जाते हैं, इसके अलावा इसके अंदर मैं आपको बैटरी से चलने के लिए भी मैं इसका आपको पीछे से वो दिखाऊंगा। ये एक पोर्ट सप्लाई के लिए और एक पोर्ट इसमें हेडफोन लगाने के लिए। इसकी बैक साइड पे लेके जाता हूँ आपको। बैक साइड पे इसके जब हम इसको ओपन करते हैं तो ये इसके अंदर बैटरी लगाने के लिए, सेल लगाने के लिए जगह। और ये इसका मॉडल के बारे में कैसियो और इसके डिस्क्रिप्शन थोड़े बहुत जो इसके बारे में। इसके अंदर बैटरी कौन सी बैटरी लगानी है, 9 वोल्ट बैटरी वगैरह की 6 बैटरीज, 9.5 वोल्ट 1 एम्पेयर की, और 6 बैटरीज इसके अंदर आप लगा के इसको ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा पावर सप्लाई से भी इसको आप ऑन कर सकते हैं। जैसे कि पीछे मैंने इसको पोर्ट दिखाई है। कैसियो का गैजेट था जिसकी हम लोग अनबॉक्सिंग कर रहे थे, mugsound पे आप इसकी वीडियो देख रहे थे। और अगर आप इसको ऑर्डर करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और मेरे फ़ोन नंबर्स आपको मेरे वीडियोस में मिलेंगे। अगर आप वेबसाइट पे इसको देंगे तो वेबसाइट पे भी आप इसको फाइंड कर सकते हैं। mugsound.com की mugsound.com की वेबसाइट पे भी आज आप इस गैजेट को फाइंड कर सकते हैं। उसके अलावा इंस्टाग्राम पे, फेसबुक के पेज पर डिफरेंट जगहों पे हम लोग जो है अपनी एडवर्टाइजमेंट करते हैं अपनी कंपनी का, और अपनी जो भी न्यू प्रोडक्ट्स आती हैं, जो भी अनबॉक्सिंग होती हैं, उनकी वीडियोस डालते हैं। सो आज तक का मेरा इतना ही गैजेट था, अनबॉक्सिंग थी गैजेट की। SA78 कीबोर्ड था हमारा कैसियो का, इसकी हम लोग अनबॉक्सिंग कर रहे थे 48 कीज़ में, मिनी कीज़ में, 100 टॉन्स के साथ। सो आज तक के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नए गैजेट के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए सोहेब अहमद को। गुड बाय।